सो वेलकम गाइस, एक बार फिर से स्वागत है हमारा आप सबका हमारी वीडियो में एमके एंटरप्राइजेस की। अभी आपको ये दिखाता हूँ पीसी बिल्ड, बहुत ही सही पीसी बिल्ड है। लोग कहेंगे कैसा गेमिंग पीसी है, कैसा एडिटिंग पीसी है, ना लाइट है ना कुछ है। तो पहली बता दो, एक प्योर परफॉर्मेंस पीसी बिल्ड कराया है क्लाइंट ने हमसे, जो कि पूरा सिर्फ परफॉर्मेंस बेस्ड है। तो आइए, और एक राइजन बिल्ड है ये, मैं आपको बताता हूँ इसमें कंपोनेंट्स क्या, आइए देखें। तो ये जो पूरा पीसी बिल्ड है आप देख सकते हैं, राइजन 5 7600X प्रोसेसर यूज किया गया है हमने इसमें। रैम यूज की गई है 16 GB की, दो रैम यूज की गई हैं जो है 6000 मेगाहर्ट्ज की 8 GB रैम। लिक्विड कूलर इसमें 240 का कूलर मास्टर का यूज किया गया है। इसमें जो हमने स्टोरेज की बात करूँ, स्टोरेज इसमें हमने 1 TB की इसमें Gen 4 S70 ब्लेड XPG की यूज की है, जिसकी 7400 की स्पीड है। और दूसरी स्टोरेज जो इसमें NVMe यूज की गई है वो है WD की 1 TB स्टोरेज है। तो टोटल 2 TB SSD यूज की गई है इसमें स्टोरेज में। प्लस इसमें हम ग्राफिक्स की बात करते हैं, ग्राफिक इसमें यूज किया गया है 4070 जो है MSI का ग्राफिक्स कार्ड है 4070। और इसमें कैबिनेट आप देख सकते हैं, आपको लग रहा होगा बहुत ही सिंपल है, बट ये वन ऑफ द बेस्ट कैबिनेट्स में से एक कैबिनेट है NZXT का, जो टोटली परफॉर्मेंस बेस्ड है। आप देख सकते हैं काफी इसमें फैंस की अलाइनमेंट और फैन की प्लेसमेंट काफी डिफरेंट जगहों पे है। तो टोटली ये जो है एक प्रॉपर फैन अच्छा परफॉर्मेंस वाला कैबिनेट है, जिसमें बहुत अच्छा एयर फ्लो आता है। ये पीसी बिल्ड की कॉस्ट है, जो पीसी बिल्ड की कॉस्ट है इट्स अराउंड 1,33,000 रुपीज। तो ये जो है इसमें आप एडिटिंग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे लेवल की एडिटिंग, 2K लेवल की एडिटिंग इजीली आप कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी रेंडरिंग कर सकते हैं, सारे एडिटिंग के सॉफ्टवेयर चला सकते हैं। ये पीसी बिल्ड की कॉस्ट है 1,33,000। बाय करना है, नीचे दिया गया हमारा नंबर, डिस्क्रिप्शन में एड्रेस है, विजिट कर सकते हैं या ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। लेने के लिए आना है नेहरू प्लेस मार्केट, नेहरू प्लेस न्यू दिल्ली, और 105 बजाज हाउस हमारा एड्रेस है, या हमें कॉल भी कर सकते हैं। थैंक यू।